हे गाइस, वेलकम टू अनवायर्ड रिव्यूज़। आज हम लोग करने वाले हैं एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग जो कि है लॉजिटेक की तरफ से एक कीबोर्ड एंड माउस दोनों कॉम्बो है। तो देखते हैं प्रोडक्ट का नेम अंदर इनसाइड पैकेट पे क्या लिखा हुआ है। पैकेजिंग की बात करें तो फ्लिपकार्ट की तरफ से पैकेजिंग है। पैकेजिंग ठीक है, इट्स ओके। अंदर की प्रोडक्ट की देख लेते हैं कि कोई डैमेजिंग तो नहीं है। आई थिंक नहीं होना चाहिए बिकॉज पैकेजिंग जो है वो ठीक ठाक है। तो इसको ओपन कर लेते हैं। सो गाइज, ये रहा वो प्रोडक्ट। देख सकते हैं पैकेजिंग ठीक थी बट फिर भी यहाँ पे एजेस जो है वो मुड़ चुके हैं। इट मीन्स प्रेशर तो इस पर ऑफकोर्स पड़ा है। पैकेजिंग इन लोग मतलब दिन पर दिन बहुत ख़राब करते जा रहे हैं, फ्लिपकार्ट वाले चाहे अमेजन वाले, मेनली फ्लिपकार्ट वाले। आई थिंक मे भी हो सकता है बिग बिलियन डे में इनकी बहुत ज़्यादा बिक्री हो गई है, बहुत ज़्यादा सेलिंग हो गया है, तो उसके चलते प्रॉफिट मार्जिन जो है कम हो गया है इनका। आई थिंक बिकॉज छूट ज़्यादा थी उस समय। सो गाइज लिव इट। यहाँ पे आपको मिल जाता है इसके इनवॉइस। इस इनवॉइस को आप निकाल के रख सकते हो। तो पैकेट को कर देते हैं हम लोग साइड। नाउ आप इस पे देखेंगे तो इसका नेम जो है इस प्रोडक्ट का वो है MK240 नैनो, जो कि है लॉजिटेक की तरफ से एक कीबोर्ड एंड माउस जो कंबाइंड, जिसकी बैटरी जो है कीबोर्ड पे 36 मंथ की दी गई है एंड माउस पे 12 मंथ्स की दी गई है। इट मीन्स 12 महीने तक ये चल सकता है एंड 36 मंथ कीबोर्ड, जो कि उतना नहीं चलता है बट फिर भी यूज़ के हिसाब से अगर आप यूज़ कितना करते हैं उस पर भी डिपेंड करता है। पीछे बैकग्राउंड में प्रोडक्ट पे देखें तो प्राइसिंग इसकी 1645 प्रिंटेड है और ये जो आई थिंक बिग बिलियन डे पे ये खरीदा गया है तो इसकी प्राइस पड़ी है उस समय 900 के अप्रॉक्स। देन गाइज डिफरेंट है यहाँ पे। विंडो 10 कंपेटेबल, देन 8, 7 सारे जो है कंपेटेबल है। USB ओके। एक इसमें एडाप्टर आपको वायरलेस जो है USB वो मिल जाता है। देन यहाँ पे डिटेलिंग दी गई है। इधर आपको प्रोडक्ट की सेम प्रोडक्ट नेमिंग दी गई है एंड इधर देखें तो मैग्नीफाइड बाई लॉजिटेक एशिया पैसिफिक लिमिटेड एंड ऑल्सो जो ये जो बना हुआ है वो है चाइना का, देख सकते हैं आप। सेकेंड शिप्ड है। तो ये जो नॉमिनल इसके ऑप्शंस रहते हैं वो सारे हैं, प्लस इसमें अब दिखा रहा है कि 10 मीटर यानी 33 फीट 33 फीट तक इस रिसीवर जो है वर्क कर सकता है। बट अगर आप कोई एक्सटर्नल हार्ड डिस्क यूज़ कर रहे हो इसके साथ तो ये आई थिंक 1 मीटर भी वर्क नहीं करता है। बहुत जब हाई यूजेज होती है USB मतलब इंटरफेयर करने लगते हैं, जो ट्रांसफ़र होता है डाटा उससे इंटरफेयर करते हैं। आप इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर सकते हो। अपना कोई एक्सटर्नल एक हार्ड डिस्क या फिर पेन ड्राइव आप लगाओ, देन आप जो एक टीवी से एवॉव हो या फिर कोई हाई यूजेज में पेन ड्राइव से आप कॉपी कर रहे हो, फिर आप इस रिसीवर को और जब कीबोर्ड और माउस से कनेक्ट करके यूज़ करोगे तो थोड़ा सा फ्लक्चुएशन आपको मिलेगा। बट इस तरह अगर विदाउट कोई मतलब रुकावट नहीं है, ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, तो बहुत अच्छा काम करता है। स्पेस सेविंग कलरफुल डेस्कटॉप डुओ ओके। तो ओपन करके इसको देख लेते हैं। यहाँ देखें तो पैकेजिंग है ओके, फुल पैक्ड है, नो प्रॉब्लम। इसको ओपन कर लेते हैं। सो गाइज ये रहा इसका रिसीवर। देन दिस वन इज माउस। बट आई विल से फिनिशिंग जो है इसकी मैट फिनिशिंग है, उतनी ब्रिलियंट फिनिशिंग इसको हम नहीं कहेंगे ओके। देन यहाँ पे आपको 2 बैटरी जो है पुट करना है, जो कि इसके अंदर बैटरी गिवन है।
ओपन कर लेते हैं कीबोर्ड को भी। तो इस साइड इन्होंने कीबोर्ड को प्रोवाइड किया। सो गाइस दिस वन इज कीबोर्ड। बहुत कॉम्पैक्ट है, बहुत छोटा है। आई थिंक कीज तो सारे हैं इसमें, फॉरवर्ड, प्ले, म्यूजिक, एंड रियली बहुत कॉम्पैक्ट है ये। इसमें इवन बैटरीज के लिए यहाँ पीछे पोर्ट दी गई है। अब मेरा दूसरे वायरलेस अगर माउस को देखें तो ये रहा। इसकी फिनिशिंग अच्छी है, जो कि M235 था, और यहाँ पे M240 नैनो है। ये मैट फिनिशिंग है, वाइट है। देन दूसरा कीबोर्ड देखें तो ये लॉजिटेक की तरफ से ही था, जो कि प्रोडक्ट नेम इसका था K230, जो कि थोड़ा कॉस्टली है, बट फिनिशिंग देखें तो ठीक है, दोनों की ठीक है। इसकी थोड़ी सी रफ है, बट ओके है। ज़्यादा अच्छा भी नहीं कह सकते, ज़्यादा बुरा भी नहीं कह सकते। बैटरी स्लाइड करके आप इसमें लगा सकते हैं। एक ही रिसीवर से दोनों में काम करेगा। यहाँ पे आपको रिसीवर रखने का जगह भी दिया हुआ है। तो बैटरी को ओपन करके आप लगा के आप यहाँ पे एक यूनिफाइंग सॉफ्टवेयर आता है लॉजिटेक की तरफ से, उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसके वेबसाइट से। और सिंपली आप इसको जैसे ही पीसी में पुट करोगे तो उस यूनिफाइंग सॉफ्टवेयर को आपको ओपन करना है। देन नेक्स्ट करके एक बार आपको इसको ऑन ऑफ करना है। ओके, जैसे यहाँ पे ऑन ऑफ का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसे ऑन ऑफ करना है। ये ऑन ऑफ करने के बाद तुरंत आपका जो सिस्टम है रिकॉग्नाइज कर लेगा इसे, और सेम प्रोसेस इसमें भी है। ओके गाइज, तो ये रहा एक रिव्यू इन दोनों के बारे में। आप इसे एक तरह से नोटिस कर सकते हो कि प्रोडक्ट उतना मुझे अच्छा तो नहीं लगा, बट ओके है। रिकमेंड मैं तो नहीं करूँगा कि आप इसे परचेज करो, बट इट्स ओके। सो गाइज, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी पता चले कि ये कीबोर्ड ऑफकोर्स लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सो गाइज, मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय।